स्नोरिंग, आपका स्पाउस स्नोर कर रहा है, प्लीज रिमेंबर हार्ट अटैक के चांसेस ज्यादा है, बट मोर इंपॉर्टेंटली इंसुलिन रेजिस्टेंस पक्का है। चेक उसकी वेस्ट साइज एंड हिप साइज की रेशियो क्या है। 0.85 in men and 0.80 in women is what this ratio of waist and hip should be. अगर आपकी एब्डोमिनल ओबेसिटी है, क्लियर इंडिकेशन है कि आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस है। अगर आप स्नोर कर रहे हैं, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपनी स्लीप स्टडी करवाएं, इंसुलिन चेक करें, और जो भी प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आप स्नोर कर रहे हैं, या अगर आपका डिविएटेड नेजल सेप्टम है तो उसकी सर्जरी करें, बट डोंट कंटिन्यू स्नोरिंग बिकॉज snoring is just the first sign that your body is under pressure and उससे normal function नहीं हो पा रहा है जो body को रहने के लिए चाहिए।